अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। फाइनली कराची में बारिश शुरू हो चुकी है और बहुत ज़्यादा गर्मी के आज पूरा दिन कराची में बहुत ज़्यादा गर्मी थी, क्योंकि पिछले कुछ दिनों से हब्स बहुत चल रहा था कराची में। रात को बहुत हब्स हो रहा था, वो हवा नहीं चल रही थी। तो फाइनली आज शाम के बाद से बहुत ज़्यादा बादलों की आवाज़ें आ रही थी, बिजली चमकने की आवाज़ें आ रही थी। अल्हम्दुलिल्लाह बारिश स्टार्ट हुई और बहुत ही धुआंधार स्टार्ट हुई बारिश। तो आप लोगों को भी चल के वीडियो दिखाते हैं नया नाज़िमाबाद के अंदर की। जब बंदे को बारिश इंजॉय करने का मज़ा तब ज़्यादा आता है जब आपके पास खूबसूरत जगह हो, इंजॉय करने की जगह, तो जो मज़ा जो होता है वो दुबाला हो जाता है। तो आप लोग भी चल के दिखाते हैं खूबसूरत वीडियो बारिश की जो हम लोगों ने इंजॉय की और बनाई है आप लोगों के लिए। चले चल के देखते हैं। ये अपने कमरे की खिड़की से ये वीडियो बना रहा हूँ। बारिश तकरीबन हल्की हल्की रुक चुकी है। काफ़ी देर से बारिश हो रही थी और अभी रुकी है, तो रोड बड़ा खूबसूरत लग रही है, हल्की हल्की है। लेकिन यही रोड बहुत ख़तरनाक भी होते हैं। तो भाई बहुत ही खूबसूरत और बहुत यही रोड बहुत डेंजर भी होते हैं, तो हमें ख्याल करना चाहिए बाइक या गाड़ी चलाते हुए कि स्लिप ना हो। इसमें रिकॉर्ड भी हुआ होगा।